नंबर 1, अगर ठंड में बार बार खांसी रहती है तो ये विटामिन सी की कमी है। रोज आंवला, संतरा और नींबू लें। नंबर 2, अगर ठंड में जोड़ों में दर्द बढ़ जाता है तो ये विटामिन डी की कमी है। रोज 10 मिनट धूप लें और अंडा खाएं। नंबर 3, अगर ठंड में होंठ बार बार फटते हैं तो ये विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की कमी है। रोज केला और हरी सब्जियां खाएं। नंबर 4, अगर ठंड में हाथ पैर सुन्न रहते हैं तो ये आयरन की कमी है। रोज गुड़ और पालक खाएं। नंबर 5, अगर ठंड में इम्यूनिटी कमजोर हो जाती है तो ये जिंक की कमी है। रोज कद्दू के बीज और मूंगफली खाएं।